यहाँ पर हमारा ऑटोमेटिक पोल्ट्री फार्म जो है वो बन के तैयार हो चुका है पूरी तरीके से। तो मैं फुल वीडियो चैनल पर अपलोड कर दूंगा कल परसों। तो आप लोग सब्सक्राइब करके लाइक वगैरह ठोक देना जो भी चैनल पर नए हो, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ हाईलाइट मैं आप सबको दिखा रहा हूँ, देख सकते हो। ऊपर जो है ये ऊपर का फ्लोर है, इसके ऊपर हम लोगों ने पोल्ट्री को जो चिक्स थे उसको छोड़ दिया और नीचे बेल्ट लगा हुआ है, देख सकते हो किस तरह से। इसके ऊपर जाके टट्टी गिर रहा है और जिसके ऊपर हम लोगों ने रखा ये प्लास्टिक का नेट है और यहाँ पर नीचे जो टट्टी है वो गिरा हुआ है। और आगे पीछे दो पाइप लगा हुआ है जिसमें बेयरिंग लगा हुआ है, जिसकी मदद से ये जो पॉलीथीन ये पूरा घूमेगा। और हमारे पास एक चाबी है जिसको घुमाते ही ये जो पॉलीथीन है ये आगे की तरफ मूव करेगा।